हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने iQ3 एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में आप अपने स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपको छोटे-छोटे जो है ना कुछ कन्फर्मेशन यहाँ पे कर लेने हैं, उसके बाद ये मैं आपको आगे के प्रोसेस भी बताता हूँ। देखिए, आपको है ना सबसे पहले तो ये चेक करना है कि आपका मोबाइल फ़ोन का जो ब्लूटूथ है किसी दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड तो नहीं है। कई बार ऐसा होता है ना कि हमारे मोबाइल फ़ोन का ब्लूटूथ जो है किसी दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड रह जाता है, जिसकी वजह से हमारे मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है। ठीक है, तो अगर कनेक्टेड है तो इसे बंद कर देना है। और अगर आपको एक चीज़ और चेक करनी है कि आपका मोबाइल फ़ोन चेक करना है कि साइलेंट मोड पे एक्टिवेट तो नहीं है। अगर साइलेंट मोड पे एक्टिवेट है तो इसे आपको बंद कर देना है, हटा देना है साइलेंट मोड से। ठीक है, और अगर आपको ये भी चेक करना है कि आपके मोबाइल फ़ोन का जो एयरप्लेन मोड होता है ये आपका चालू तो नहीं, ये भी आपको चेक करना है। एयरप्लेन मोड भी चालू रहने से हमारे फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है। ठीक है ना, तो इसे बंद कर देना है एयरप्लेन मोड को अगर चालू है तो। और ये भी चेक करना है कि आपके फ़ोन की जो डू नॉट डिस्टर्ब सेटिंग होती है ये आपकी कहीं चालू तो नहीं है। अगर चालू है तो डू नॉट डिस्टर्ब की सेटिंग को बंद कर देना है। ठीक है, अगर डू नॉट डिस्टर्ब की सेटिंग आपके स्टेटस बार में नहीं मिलती तो आपको करना क्या है, मोबाइल फोन का आप ना सेटिंग पेज ओपन करिए। इसके अंदर आपको ना नीचे की साइड ये ऑप्शन मिलेगा साउंड एंड वाइब्रेशन का, इसे टैप करना है। इसके अंदर आपको नीचे की साइड ये डू नॉट डिस्टर्ब की सेटिंग मिलेगी, इसे टैप करना है। इसके अंदर आपको ये डू नॉट डिस्टर्ब के ऑप्शन के सामने वाला बटन अगर आपका चालू है तो इसे बंद कर देना है, ब्लैक कलर में ऑफ रहना चाहिए। ठीक है, तो ये मैंने आपको दो तरीके बता दिए डू नॉट डिस्टर्ब की सेटिंग को बंद करने के। ठीक है, अब दोस्तों इसके बाद आपको प्रोसेस भी यहाँ पे कर लेने हैं। देखिए, आपका मोबाइल फोन के स्पीकर में से अगर साउंड की आवाज़ नहीं आती है तो आपको करना क्या है, आपको अपने फोन को रीस्टार्ट करना है सबसे पहले। ठीक है, रीस्टार्ट करने के लिए मोबाइल फोन के साइड में जो पावर बटन है इसे आप उंगली से दबा के रखिए तो आपकी स्क्रीन के सामने एक पेज ओपन होगा छोटा सा इस तरीके का। इसमें आपको रीस्टार्ट का ये ऑप्शन मिलता है, रीस्टार्ट पे टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फोन जो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से क्या होता है कि हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई कमी आ जाती है तो कमी जो है दूर हो जाती है। कमी क्या हो सकती है, देखिए हमारा मोबाइल फोन हैंग करता है, ठीक है, और हमारे मोबाइल फोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है। ऐसी बहुत सारी प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाती है फोन को रीस्टार्ट करने से। ठीक है, अब दोस्तों इसके बाद आपको अगला देखिए प्रोसेस करना क्या है कि आपके मोबाइल फोन का जो स्पीकर होता है ना इसे आपको हल्के हाथों से साफ कर लेना है। होता क्या है कि हम अपने फोन को रेगुलर यूज़ करते हैं तो स्पीकर के अंदर जो है थोड़ी बहुत धूल मिट्टी जमा हो जाती है, जिसकी वजह से स्पीकर के साउंड में प्रॉब्लम आती है। तो आपको इसे ना हल्के हाथों से साफ करना है, ज़्यादा ताकत या प्रेशर नहीं लगाना है, नहीं तो स्पीकर के अंदर के जो पार्टिकल्स हैं वो डैमेज हो सकते हैं, आपके फोन का स्पीकर बिल्कुल खराब हो सकता है। आपको इसे हल्के हाथों से साफ करना है। ठीक है, अब दोस्तों इसके बाद आपको अगला प्रोसेस यहाँ पे करना क्या है कि आपको अपने मोबाइल फोन का सिस्टम यहाँ पे चेक करना है कि वो अपडेटेड है या नहीं है। कई बार ऐसा होता है ना कि मोबाइल फोन के सिस्टम का अपडेट आता है, हमें पता नहीं लगता है, तो मोबाइल फोन का सिस्टम जो है वो अपडेटेड ना होने की वजह से भी हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में कुछ कमियां आने लगती हैं। तो मोबाइल फोन का सिस्टम आपको कैसे चेक करना है, देखिए इसके लिए मोबाइल फोन का इंटरनेट आप चालू करिए। इसके बाद मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसके अंदर आपको नीचे की साइड ये ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, ये सिस्टम अपडेट का, इसे टैप करना है। इसके अंदर अगर आपको कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड एंड इंस्टॉल लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे टैप कर देना है। सिस्टम अपडेट हो जाएगा तो आपके मोबाइल फोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। ठीक है, अब इसके बाद आपको अगला प्रोसेस करना क्या है कि आपको अपने फोन को रीसेट कर देना है। देखिए, आपको फोन को रीसेट तभी करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस अगर काम नहीं करते हैं तभी आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज बिल्कुल नहीं करना है। ठीक है ना, तो यहाँ पर मोबाइल फोन को रीसेट करने के लिए मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। इसके अंदर आपको सबसे नीचे सिस्टम पे टैप करना है। इसके अंदर आपको रीसेट ऑप्शन टैप करना है। इसके अंदर आपको इरेज और डेटा फैक्ट्री रीसेट पे टैप करेंगे, आपका फोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके फोन की जो स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम है वो आपकी सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात आपको ये ध्यान रखनी है कि आपके फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा किसी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए। और दूसरी बात आपको ये ध्यान रखनी है कि आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। तो ये दो काम आपको पहले करने हैं, उसके बाद ही आपको अपने फोन को रीसेट करना है। तो दोस्तों ये सारे प्रोसेस आप यूज करिए तो आपके मोबाइल फोन की जो स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। अगर ये सारे प्रोसेस यूज करने के बाद भी आपके स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो आपको करना क्या है कि आपके फोन का जो सर्विस सेंटर होगा जो आपके एरिया के आसपास होगा वहां आपको चले जाना है। ठीक है ना, क्योंकि मैं आपको इसलिए ऐसा कह रहा हूं क्योंकि हो सकता है कि आपके मोबाइल फोन के हार्डवेयर में कोई दिक्कत होगी जिसकी वजह से स्पीकर की साउंड में प्रॉब्लम आ रही है। क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी प्रोसेस आपको बताए हैं वो मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए हैं। अगर मोबाइल फोन की सॉफ्टवेयर की कमी की वजह से स्पीकर की साउंड में प्रॉब्लम आ रही है तो मेरे बताए हुए मेथड से आपकी प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी, अदरवाइज आपको अपने मोबाइल फोन के सर्विस सेंटर जाना ही पड़ेगा।